भैया हो गए 50 रुपए। पैसा आ गए रे? हाँ आ गए। तो बोला क्यों नहीं? तो बोल रहा हूँ ना, सांस तो लेने दे। अबे टाइम पे बोला कर। हो गया भैया। पेटीएम पर 69 रुपए प्राप्त हुए। अरे भैया कितना झूठ बोल रही है आपकी मशीन। मैंने 69 रुपीज करे और ये 69 बोल रही है। अबे अंग्रेज की औलाद, 69 का मतलब ही 69 होता है। तमीज मशीन। तेरे को कितनी बार समझाया, कस्टमर भगवान का रूप होता है, तमीज से बात करा कर उनसे। भैया हो गया पेमेंट। ठीक है भैया। अरे मालिक रोको, उसको पेमेंट नहीं आया। ओए जरा, क्या हो गया? तेरा पेमेंट तो आया नहीं। ये देखो कर दिया मैंने। क्यों रे, पेमेंट आ तो गया है? अरे नहीं आया मेरे पास। भैया मैंने कर दिया, मैं जा रहा हूँ। अरे नहीं आया, रोको उसको। अबे साले झूठ बोल रही है। अरे मालिक, अरे हट। मालिक अरे क्या हो गया? वो आ गया पेमेंट। तो बोला क्यों नहीं? वो टेक्निकल इशू।